Okay. Variation in G with depth we were doing. So at a point A, acceleration due to gravity was 4 over 3 pi r g rho. This is equation number 2. Ab hum B point le rahe hain at a depth d from the surface of earth. We want to find acceleration due to gravity here. Let us say that is g dash. So always we take the distance from the center of earth. If this was r, this is d, then this must be r minus d. The distance of point B from the center of earth is r minus d. So just distance has changed, nothing else. Density bhi wahi hai, g bhi wahi hai, 4 over 3 pi is also constant. So at B point, in place of g, we have g dash. 4 over 3 pi is a constant. In place of r, now the distance is r minus d. Rest of the things remain the same. So accordingly, we write g dash also. Is this step clear? उसी को देख देख के हमने इसको लिख दिया. डिवाइडिंग 3/2. g dash over g. We get this. We can write like this. Is this step clear? ये वाला G उधर ले गए और R over R my base को अलग अलग लिख दिए. Now R by R is 1. So we get G dash. So new G. On opening this again, we can see it is g minus something. So g dash minus is less than g, obviously. So whether we go up from the surface of earth or down from the surface of earth, acceleration due to gravity is going to decrease. So g dash is less than g. Again, we can find the change in weight also by multiplying both sides with mass. So this equation becomes in terms of weight. Multiply both sides. This is apparent weight now. So apparent weight is this much times the real weight. This way we can use this equation for finding the change in weight as well. Then percentage decrease in value of g. Find in the same way like we found for height yesterday. Chalo, karo find. So that is through this factor, minus d by r into 100. It is through this factor, minus d by r into 100. Solve kar lo bas isko. ऊपर लिख दूं, नहीं दिख रहा था. इज इट विजिबल?
यहाँ लिख देती हूँ. तो जी डैश माइनस जी ओवर जी इंटू 100 कम्स आउट टू बी माइनस डी बाय आर इंटू 100. देखो ये आ रहा है आपका कि नहीं आ रहा. ओपन द ब्रैकेट फिर माइनस डी बाय आर जी बाय जी हो जाएगा, जी कैंसल. तो अल्टीमेटली यू विल गेट माइनस डी बाय आर इंटू 100. वन स्पेशल केस ऑल्सो. स्पेशल केस इफ वी रीच द सेंटर ऑफ अर्थ, सरफेस से स्टार्ट हो गया हम अर्थ के सेंटर में पहुंच जाएं, तो डेप्थ विल बी इक्वल टू रेडियस ऑफ अर्थ. यहां से हम स्टार्ट हुए, हम अर्थ के सेंटर में पहुंच गए, तो डेप्थ कितनी है? इक्वल टू रेडियस ऑफ अर्थ. सो लेट अस कैलकुलेट जी एट द सेंटर ऑफ अर्थ. सो फॉर सेंटर ऑफ अर्थ वी हैव टू पुट डी इक्वल टू आर. एट द सेंटर ऑफ अर्थ डी विल बी इक्वल टू आर. सो पुट इन द फॉर्मूला of g dash 1 minus d by r into g. Put d equal to r here. What's that? 0. So at the equator, at the center of earth, g becomes 0. So there is a state of weightlessness at the center of earth. So agar aapko kahein ki calculate g at the center of earth, you can have this much explanation. This is the now mathematical proof of the same. Okay, fine. Clear? Chaliye. Next, after this, we come to ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एंड ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक. रोटेशन और शेप जो है वो बता देती हूँ, उसका प्रूफ सिलेबस में नहीं है. क्लियर कट इट इज रिटन इन द सिलेबस दैट वेरिएशन इन जी विद ऑल्टीट्यूड एंड विद डेप्थ, दो ही टॉपिक्स हैं. ठीक है, तो आप थर्ड लिखिए, शेप ऑफ अर्थ. थोड़ा सा आइडिया तो हो जाएगा ना, शेप ऑफ अर्थ. हाँ जी हरनूर, डन. अर्थ इज नॉट प्रॉपरली स्फेरिकल, इट इज समवट फ्लैटर एट द पोल्स, यू नो इट्स ऑरेंज शेप्ड. सो बिकॉज ऑफ दैट दिस पोलर रेडियस इज लेस देन इक्वेटोरियल रेडियस. So that's why GP is greater than GE. So क्योंकि inversely proportional होता है ना, G is GM by R square, distance के inversely proportional. क्योंकि ये इससे ज़्यादा less होगा shape of earth की वजह से. ये line center में नहीं है, तो आप देख रहे हो this thing is greater than this. So that's why at poles G is always greater. तो ये थोड़ा सा idea ले लो कि poles पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी मैक्सिमम होगी, क्योंकि पोल्स भी तो सरफेस पे ही है ना, तो सरफेस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इज मैक्सिमम ऑलवेज, एंड इक्वेटर पे मिनिमम है और सेंटर पे जीरो. ठीक है, ई इक्वेटर पी पोल्स. ड्यू टू शेप ऑफ अर्थ ऑल्सो दिस वेरिएशन इज देयर. फोर्थ इज लैटिट्यूड और रोटेशन ऑफ अर्थ, तो उसका भी रिजल्ट लिख लीजिए. बिकॉज ऑफ अर्थ रोटेशन ऑल्सो जी इज डिक्रीजिंग. इफ अर्थ स्टॉप्स रोटेटिंग टूडे जी विल इंक्रीज टू द नॉर्मल वैल्यू. तो दैट मीन्स राइट नाउ द वेट्स दैट वी आर एक्सपीरियंसिंग ऑन अर्थ दे आर लिटिल स्मॉलर देन आर एक्चुअल वेट्स. तो इफ अर्थ स्टॉप्स रोटेटिंग टूडे आर वेट्स विल इंक्रीज टू द नॉर्मल वैल्यू. तो ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन भी है दैट यू विल फाइंड इन द बुक्स. दिस इज अ वाइवा क्वेश्चन ऑल्सो, तो लिख लो ये वाला क्वेश्चन भी. What will happen to the weights of objects? What will happen to the weights of objects on the surface of Earth? Weights of objects on the surface of Earth if Earth stops rotating today? If Earth stops rotating, बच्चे आप मास्क, आप भी
इफ अर्थ स्टॉप्स रोटेटिंग टुडे, तो इसका आंसर क्या लिखोगे? द वेट्स विल इंक्रीज टू द नॉर्मल वैल्यूज, वेट्स विल इंक्रीज टू द नॉर्मल वैल्यूज बिकॉज जी डिक्रीजेस विद रोटेशन ऑफ अर्थ, जी डिक्रीजेस विद रोटेशन ऑफ अर्थ. तो अर्थ की रोटेशन की वजह से राइट नाउ जी डिक्रीज एंड हेंस वेट ऑल्सो. तो अगर अर्थ स्टॉप कर दे रोटेट करना तो जी ओरिजिनल हो जाएगी और वेट भी इंक्रीज हो जाएंगे, बिकॉज जी डिक्रीज, स्मॉल जी डिक्रीजेस विद वेट विद रोटेशन, स्मॉल जी डिक्रीजेस विद रोटेशन ऑफ अर्थ. तब वो डिक्रीज नहीं होगी, अब वो सेम वैल्यू तक नॉर्मल हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी, पहले से इंक्रीज हो जाएगी. ठीक है, ऑल राइट, क्लियर. चलिए नेक्स्ट हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एट अ पॉइंट. सिंबल इसका भी वी है, वी वोल्टेज पोटेंशियल, आपने पढ़ा है ना टेंथ में, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, पोटेंशियल डिफरेंस. तो उसका सिंबल वी था, वी स्टैंड फॉर वोल्टेज. यहाँ पे भी इसका यूनिट भी वोल्ट है, तो इसलिए इसका सिंबल भी वी ही ले लिया. बट दिस इज ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, दैट पोटेंशियल वॉज पोटेंशियल ड्यू टू अ चार्ज, दिस इज ड्यू टू अ मास इन द सेम वे. ठीक है, तो सपोज कर लो कि दिस इज अर्थ of mass capital M and there is 1 kg of mass lying at infinity very far away, there is unit mass, 1 kg ka mass pada hai wahan. theek hai, hum isko yahan tak leke aana chahte hain, aapke surface tak leke aana chahte hain. theek hai, so when we will start bringing it, what will happen, there will be attraction. jab uska range start ho jayega, iska mass ka फील्ड स्टार्ट हो जाएगा, वहां से अट्रैक्शन स्टार्ट हो जाएगी. ठीक है, तो हमें उस अट्रैक्शन के अगेंस्ट कुछ वर्क करना पड़ेगा. तो दैट वर्क डन अगेन इन द सेम वे, जैसे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल किया था वैसे ये भी है, दैट इज कॉल्ड ग्रेविटेशनल पोटेंशियल. सो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन टू ब्रिंग यूनिट मास फ्रॉम इंफिनिटी टू सर्टन पॉइंट. एक मास को इंफिनिटी से एक पॉइंट तक लाने में हमें जितना वर्क करना पड़ेगा, दैट इज कॉल्ड ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एट दैट पॉइंट. ठीक है, लिखो डेफिनेशन, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल, इट इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन, इट इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन टू ब्रिंग, अ मास तो पॉजिटिव ही होगा इसलिए हमें पॉजिटिव कहने की जरूरत नहीं है, टू ब्रिंग 1 केजी ऑफ मास या यूनिट मास लिख सकते हो, टू ब्रिंग यूनिट मास फ्रॉम इंफिनिटी टू सर्टन पॉइंट, फ्रॉम इंफिनिटी टू सर्टन पॉइंट. तो सपोज कर लो कि ये रेडियस है अर्थ का, एकदम से हम इंफिनिटी से डायरेक्टली ए पॉइंट तक वर्क डन नहीं निकाल सकते, तो वही लॉजिक रखेंगे हम, पहले हम दो पॉइंट्स के बीच में स्मॉल वर्क डन निकाल लेते हैं, फिर उसको इंटीग्रेट कर देंगे विद इन द लिमिट इंफिनिटी टू आर. तो पहले हम अज्यूम कर लेते हैं कि ये इसके फील्ड के अंदर एक पॉइंट है, वहां पड़ा है, दैट इज एट अ डिस्टेंस एक्स, 1 केजी मास इज लाइंग हियर. सो सपोज 1 केजी मास इज लाइंग हियर, so how can you write gravitational force according to Newton's law of gravitation between 1 kg mass and earth of mass capital M? According to Newton's law of gravitation, gravitational force between that 1 kg mass and earth will be gm into 1 by x square, that would be gm by x square, ye hoga, यही होगा ना,
और इसकी डायरेक्शन किस साइड पे होगी? टुवर्ड्स द बिगर मास, अर्थ की तरफ। वी टेक अनदर पॉइंट क्यू नाउ, ठीक है। अब हम एक और पॉइंट ले लेते हैं, हमने इसको यहां लेके आना है, सपोज हमने इसको यहां लेके आना है, नहीं नहीं कहीं पे भी, ये सेंटर में नहीं है कहीं पे भी। तो थ्रू अ स्मॉल डिस्प्लेसमेंट dx वी वांट टू मूव इट, हाउ मच वर्क विल बी डन? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, वर्क डन इन मूविंग दिस मास विल बी फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स का फॉर्मूला पुट कर दो, ये जो आपने लिखा है ये आ गया, dW आ गया, मतलब स्मॉल वर्क आ गया। अब हम इंटीग्रेट करेंगे, टोटल वर्क डन आ जाएगा। तो लिमिट्स यू हैव टू टेक केयर ऑफ, इंटेग्रल dW, जी और एम कॉन्स्टेंट है क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू एक्स इंटीग्रेट कर रहे हैं, तो एक्स वाली टर्म को ही रखिए अंदर। लिमिट्स क्या है? इंफिनिटी से लेके उस पॉइंट तक जिसका डिस्टेंस है आर। तो हमारी लिमिट्स क्या है? इंफिनिटी टू आर, राइट? दीज आर द लिमिट्स। यहां तक कोई स्टेप क्लियर नहीं हुआ तो पूछ सकते हो। नाउ हु विल कम एंड सॉल्व द इंटीग्रल हियर? बाकी अपने कॉपी पे करेंगे, अब मैंने सॉल्व नहीं करना। इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन आपको अच्छी तरह से आनी चाहिए क्योंकि हर डेरिवेशन में हम इसको यूज करते हैं। यस, हु हैज द कॉन्फिडेंस टू सॉल्व हियर ऑन द बोर्ड? किसको आती है अच्छी तरह से? चलिए आ जाइए। यस, किसी को नहीं आती? आ जाओ, ये रब कर दो डायग्राम। चलो बाकी अपनी कॉपी पे करिए। बच्चे ये वाला चौक ले लो, वो तो बहुत लाइट है, ये लो, करो सॉल्व करो। हाँ ठीक है, बस यहाँ एक गड़बड़ है कि आपने यहाँ इंटीग्रेट कर दिया, इंटीग्रल का साइन अभी भी, हाँ यहाँ ब्रैकेट आ जाएगी जब आपने इंटीग्रेट कर दिया, ठीक है। देखो आप इसको ऐसे लिखो, ठीक है, एक्स वन बाय एक्स स्क्वायर इज एक्स रेस पर माइनस टू, तो एक्स रेस पर एन इंटीग्रल, व्हाट इज द फॉर्मूला? एक्स रेस पर एन प्लस वन ओवर एन प्लस वन, सो इट बिकम्स एक्स रेस पर माइनस वन ओवर माइनस वन। तो इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आपका आएगा जी एम और एक्स माइनस वन ओवर माइनस वन, ठीक है। तो उसको फर्दर आप लिखते हो माइनस वन बाय एक्स विद इन द लिमिट्स, फिर अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट, एंड सिंस दिस वर्क हैज बीन डन टू मूव एंड अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन वी कॉल दिस वर्क पोटेंशियल, सो वी हैव द फॉर्मूला ऑफ ग्रेविटेशनल पोटेंशियल विद अस, V is equal to minus gm by r. So this is required expression for gravitational potential at a point. Minus gm by r. Right? Now if any step is not clear, और यूनिट लिख लो, इसका यूनिट है वोल्ट, वोल्ट। और वैसे भी वर्क डन पर यूनिट मास है ना बेसिकली,
तो 1 वोल्ट को आप ऐसे भी लिख सकते हो, पोटेंशियल इज वर्क डन पर यूनिट मास, सो 1 वोल्ट इज 1 जूल पर केजी, वोल्ट इज ऑल्सो इक्वल टू जूल पर केजी एंड इट्स अ स्केलर क्वांटिटी लाइक इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल और पोटेंशियल डिफरेंस इज ऑल्सो स्केलर क्वांटिटी. ये तो हो गया पोटेंशियल. अगर पोटेंशियल डिफरेंस लेना है तो एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में ले लोगे और उसकी लिमिट्स हो जाएंगी R1 से R2, कोई भी एक पॉइंट का जो भी आपका पोजीशन वेक्टर है से लेके दूसरे तक. सो सेम वे वी कैन कैलकुलेट पोटेंशियल डिफरेंस इफ वी आर नॉट ब्रिंगिंग द मास फ्रॉम इंफिनिटी बट वी आर ब्रिंगिंग इट फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट, देन द वर्क डन विल बी पोटेंशियल डिफरेंस. ठीक है, नेक्स्ट है इसके बाद ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. अब हेडिंग दे दीजिए, नेक्स्ट है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी. एक आप कर चुके हो वर्क एनर्जी में जो MgH थी, ये भी उसके इक्वल आ जाएगी अल्टीमेटली, बट ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी इन दिस रिस्पेक्ट वी आर नाउ गोइंग टू डिराइव. ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी डिनोटेड बाय U. देर इज अ लिटिल डिफरेंस, सब कुछ सेम है, जस्ट इन प्लेस ऑफ यूनिट मास वी आर ब्रिंगिंग MkG ऑफ मास, होल ऑफ द मास, पूरे का पूरा मास है जो इन्फिनिटी पे पड़ा है, हम उसको यहां तक लाना चाहते हैं ए पॉइंट तक, द अमाउंट ऑफ वर्क डन विल बी कॉल्ड पोटेंशियल एनर्जी. बस अब यूनिट मास नहीं है 1 kg मास नहीं है MkG मास, दैट इज द डिफरेंस. ठीक है, लिखो पहले डेफिनेशन. इट इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन, इट इज द अमाउंट ऑफ वर्क डन टू ब्रिंग स्मॉल m मास या होल ऑफ द मास भी कह सकते हो, टू ब्रिंग MkG मास फ्रॉम इंफिनिटी टू सर्टन पॉइंट. अमाउंट ऑफ वर्क डन टू ब्रिंग MkG मास फ्रॉम इंफिनिटी टू सर्टन पॉइंट. बस यूनिट की जगह MkG मास लिखा है, बाकी सारे डेफिनेशन सेम है और डेरिवेशन भी सेम है. बस यहां पे आपने क्या करना है, आपने MkG मास को लेके आना है जो इंफिनिटी पे पड़ा था पहले. 1 की जगह MkG मास है, वही पहले स्मॉल वर्क डन निकालोगे बिटवीन P एंड Q, आफ्टर दैट इंटीग्रेट कर दोगे. तो यहाँ पे जो 1 लिखा था बस उसके प्लेस में क्या आ जाएगा, स्मॉल m आ जाएगा, दैट्स इट. तो यहाँ पे m लिखते जाइए, बाकी सारी डेरिवेशन सेम है. और ये वर्क है पोटेंशियल एनर्जी, तो इसका फॉर्मूला है -GMm/R. पोटेंशियल है -GM/R, पोटेंशियल एनर्जी है -GMm/R. पोटेंशियल एनर्जी है -GMm/R. ओके फाइन, पोटेंशियल एनर्जी इट्स ऑल्सो स्केलर और यूनिट तो जाउल ही है क्योंकि एनर्जी, इट्स यूनिट इज जाउल एंड पोटेंशियल एनर्जी इज ऑल्सो स्केलर क्वांटिटी. फाइन, ये नोट कर लो आप, क्योंकि मैंने तो लिख दिया आपको नोट करना पड़ेगा, कर लो. इसको ऐसे भी कह सकते हो आप कि नंबर ऑफ मासेज आर, सुन तो सकते ही हो, नंबर ऑफ मासेज आर केप्ट एट इंफिनिटी. सपोज हम उनको इंफिनिटी से, अगर किसी ट्राइंगल के 3 मासेज हैं सपोज इंफिनिटी पे पड़े, अगर हम उनको एक ट्राइंगल के 3 वर्टिसेस पे प्लेस करना चाहते हैं या 4 मासेज है एंड वी वॉन्ट टू प्लेस देम एट द 4 कॉर्नर्स ऑफ अ स्क्वायर, इवन देन द अमाउंट ऑफ वर्क डन इन डूइंग सो विल बी कॉल्ड ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी.
means amount of work done to bring the masses from infinity to their respective locations. उसको भी हम potential energy ही बोलते हैं. एक और definition है, I am telling you because numericals will be sometimes in this form. Numerical में ये language use की होती है कई बार. ठीक है, तो एक और definition आप इसकी note कर लो. It is the amount of work done. It is the amount of work done to bring a number of masses. वो कितने भी हो सकते हैं, 3 हो सकते हैं, 4 हो सकते हैं, hexagon के along 6 भी हो सकते हैं. Amount of work done to bring a number of masses from infinity to their respective locations. From infinity to their respective locations. Infinity to their respective locations. ठीक है, so that is called potential energy. पता लग गया अब इसका, यूनिट है, स्केलर है, वेक्टर है, यूनिट क्या है, सब पता लग गया अब. ठीक है, सो एनी डाउट फ्रॉम टुडेज लेक्चर यू कैन आस्क. कल हम करेंगे एस्केप वेलोसिटी, ऑर्बिटल वेलोसिटी, वो आर्टिकल्स करेंगे हम कल. हाँ जी, हाँ, नेगेटिव साइन, यस, वेरी इंपॉर्टेंट. व्हाई नेगेटिव साइन इज हियर? नेगेटिव साइन शोज that it is showing the boundness, you can say. जैसे अगर हम कहें कि एक जो पॉइंट है ये अर्थ के साथ बाउंड है थ्रू ग्रेविटेशनल फोर्स, नेगेटिव साइन शोज द अट्रैक्शन और अटैचमेंट. अगर सपोज कर लो कि एक सैटेलाइट है, सैटेलाइट नहीं, चलो कोई भी ऑब्जेक्ट है, वो अर्थ के सर्फेस पे है, इतनी ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी अगर वो किसी हाइट पे है, राइट, ठीक है, तो अगर हम उसको डिटैच करना चाहते हैं फ्रॉम सरफेस ऑफ अर्थ, तो हमें इतनी पॉजिटिव एनर्जी सप्लाई करनी पड़ेगी. ये एनर्जी तो बाइंड कर रही है ना. नेगेटिव साइन शोज स्टेबिलिटी, इट शोज दैट द सिस्टम इज बाउंड. अगर पॉजिटिव एनर्जी दे देंगे, अनस्टेबल हो जाएगा और वो डिटैचमेंट शो करेगा. तो अगर हम किसी चीज को अर्थ से भेजना चाहते हैं, रॉकेट वगैरह जैसे, तो उसके लिए इतनी पॉजिटिव एनर्जी सप्लाई की जाती है, उसको डिटैच करने के लिए इतनी ही ऑपोजिट एनर्जी सप्लाई की जाती है. नेगेटिव साइन का मतलब ये बाउंड है. अगर हमने उसको डिटैच करना है तो पॉजिटिव, इतनी एनर्जी पॉजिटिव हम देंगे. हाँ, एक छोटा सा काम दे रही मैं आपको करने के लिए. आपने यही वाली डेरिवेशन है ना, जो विद इन लिमिट सॉल्व करके आनी है घर से, विद इन द लिमिट्स आर टू आर प्लस एच, यहां से आपने इंटीग्रेशन इसकी करनी है. बाइनोमियल लगेगी बाद में, हिंट दे रही हूं, और वो आपकी थ्रू सर्टन हाइट हो जाएगी कि अर्थ के सरफेस पे एक ऑब्जेक्ट पड़ी है, उसकी एनर्जी जीएमएम बाय आर है, ठीक है, और हम इसको किसी हाइट पर लेके जा रहे हैं तो कितनी एनर्जी होगी, एमजीएच आंसर आएगा. तो दिस ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी इज नथिंग डिफरेंट, इट वो वही है, सेम ही है, बट अगर हम वही सिचुएशन लेंगे तो. अभी तो हमने इन्फिनिटी से लिया था ना, तो हमारा ये फॉर्मूला आया. अगर हम एक सरफेस से हाइट पर जाएंगे तो वही फॉर्मूला आएगा एमजीएच. तो ये आपने कल प्रूव करके लाना है, बाइनोमियल यूज होगी बीच में. कैसे प्रूव करना है वो अब मैं चेक करूंगी आपने किया है कि नहीं, ठीक है. तो इस तरह से खुद प्रैक्टिस करिए बच्चे. एमसीक्यू में बहुत इन डेप्थ नॉलेज चाहिए. एमसीक्यू में उसके साथ वाली ऑप्शन नहीं चलेगी आपकी, या तो राइट है या रॉन्ग है, बस दो ही चीजें हैं. तो अगर आपका उसका आंसर वो आ जाता है, डायरेक्शन नहीं आती, तो भी गलत हो जाएगा. आपका थोड़ा सा मिलता जुलता आंसर आ गया पर वो नहीं आया जो ऑप्शन में है, तो वो भी गलत हो जाएगा. तो यू हैव टू बी मोर पर्टिकुलर अबाउट इट. टर्म वन में देखा ही है आपने, है ना, और असर्शन रीजन में तो वैसे ही है, ए का ए नहीं है तो बी है, तो बी आपका गलत हो गया. जबकि आपको ये पता चल गया इसका मतलब कि असर्शन रीजन बोथ आर करेक्ट, बस आपको ये नहीं पता चला कि वो उसको एक्सप्लेन कर रहा है कि नहीं. आप हाफ वे पहुंच गए हो पर आपको हाफ क्रेडिट नहीं मिलेगा उसको, है ना. तो ऐसे ही एमसीक्यूज में